बोलो। रॉयल एनफील्ड 2023 मॉडल स्टैंडर्ड। ये भाई परेशान हो चुके थे, गुड़गांव से आए हैं हमारे पास। फरीदाबाद से आया हूँ भैया। NHPC पे है, आर्यवीर कंपनी है रॉयल एनफील्ड की। उन्होंने 3 साल में स्टेसी मार दी इसकी। अब इनके पास आया हूँ मैं ढूंढ कर, नाम पता पूछ के। इन्होंने ओके करी है। वो मांगे इंजन के बहन तो 40,000 रुपये, या बहन तो 10,000 में हो गई हूँ। ये गाड़ी अब हमने ओके कर दी है। अब ये गाड़ी हमारी गारंटी में है। फरीदाबाद तक की हमारी सुविधा है। जिस भाई को करवाना हो फरीदाबाद से उठा कर लाएंगे, आने जाने का कोई चार्ज नहीं है। और बिल्कुल ओके करके घर देखाएंगे। एक तरफ का किराया वो देगा, एक तरफ का हम देंगे। चलिए ओके।